पुराने रेडियो स्टेशन की एक छोटी सी रिकॉर्डिंग रूम थी। माइक के सामने कोई आता, अपनी बात रिकॉर्ड करता, और फिर वो आवाज शहर के किसी अनजान घर तक पहुंच जाती। एक शाम रेडियो पर तेरी आवाज सुनाई दी। बस 2 पल की बात थी, मगर दिल में उतर गई। तूने कहा था अगर कोई सुन रहा है तो मुस्कुरा देना। मैंने रेडियो के पास बैठकर धीरे से मुस्कुरा दिया। अगले दिन फिर वही आवाज आई, मैंने जाना तू रोज आती है। तेरी आवाज दिल तक आई, बिन देखे ही प्रीत जगाई। चेहरा तेरा देखा नहीं, फिर भी तू अपनी लगी। एक तरंग, एक एहसास, तू ही मेरी मीठी आवाज। रेडियो चाहे बंद हो जाए, दिल तुझे सुनता रहे। एक दिन तूने रेडियो पर एक अधूरा गीत सुनाया। बीच में आवाज रुक गई, जैसे कोई राज छुपाया। मैंने स्टेशन को खत लिखा, उस गीत का आखिरी हिस्सा कब सुनाओगी? अगली शाम जवाब आया। जब वो इंसान मिल जाए जिसके लिए गीत लिखा है। मैं रोज स्टेशन के बाहर तेरी राह देखने लगा। अंदर तेरी आवाज आती थी, बाहर मेरा दिल धड़कता था। मगर हम दोनों एक दूसरे को पहचानते नहीं थे। तेरी आवाज दिल तक आई, बिन देखे ही प्रीत जगाई। एक बारिश वाली शाम स्टेशन की बिजली गई। रिकॉर्डिंग रूम के बाहर तू मोमबत्ती लिए खड़ी थी। मैंने पूछा आप ही हैं? तूने पूछा कौन? मैंने कहा वही आवाज। तू कुछ पल चुप रही, फिर हंसकर बोली, और आप वही श्रोता। पहली बार चेहरे सामने थे, मगर अजीब बात ये थी। हमें लगा हम तो बहुत पहले से
अपनी लगी। एक तरंग, एक एहसास, तू ही मेरी मीठी आवाज। रेडियो चाहे बंद हो जाए, दिल तुझे सुनता रहे। साल गुजरे, मौसम बदले, तेरा सुर ना बदले कभी। मेरी हर खामोशी में तेरी धुन बजती रहे। जहाँ भी दुनिया ले जाए, दिल तेरा रास्ता पाए। तेरी आवाज जब भी आए, मेरा चेहरा मुस्कुराए। पुराने रेडियो स्टेशन की एक छोटी सी रिकॉर्डिंग रूम थी। माइक के सामने कोई आता, अपनी बात रिकॉर्ड करता, और फिर वो आवाज शहर के किसी अनजान घर तक पहुंच जाती। एक शाम रेडियो पर तेरी आवाज सुनाई दी। बस 2 पल की बात थी, मगर दिल में उतर गई। तूने कहा था अगर कोई सुन रहा है तो मुस्कुरा देना। मैंने रेडियो के पास बैठकर धीरे से मुस्कुरा दिया। अगले दिन फिर वही आवाज आई, मैंने जाना तू रोज आती है। तेरी आवाज दिल तक आई, बिन देखे ही प्रीत जगाई। चेहरा तेरा देखा नहीं, फिर भी तू अपनी लगी। एक तरंग, एक एहसास, तू ही मेरी मीठी आवाज। रेडियो चाहे बंद हो जाए, दिल तुझे सुनता रहे। एक दिन तूने रेडियो पर एक अधूरा गीत सुनाया। बीच में आवाज रुक गई, जैसे कोई राज छुपाया। मैंने स्टेशन को खत लिखा, उस गीत का आखिरी हिस्सा कब सुनाओगी? अगली शाम जवाब आया। जब वो इंसान मिल जाए जिसके लिए गीत लिखा है। मैं रोज स्टेशन के बाहर तेरी राह देखने लगा। अंदर तेरी आवाज आती थी, बाहर मेरा दिल धड़कता था। मगर हम दोनों एक दूसरे को पहचानते नहीं थे। तेरी आवाज दिल तक आई, बिन देखे ही
एक बारिश वाली शाम स्टेशन की बिजली गई। रिकॉर्डिंग रूम के बाहर तू मोमबत्ती लिए खड़ी थी। मैंने पूछा आप ही हैं? तूने पूछा कौन? मैंने कहा वही आवाज। तू कुछ पल चुप रही, फिर हंसकर बोली, और आप वही श्रोता। पहली बार चेहरे सामने थे, मगर अजीब बात ये थी, हमें लगा हम तो बहुत पहले से एक दूसरे को जानते हैं। तेरी आवाज दिल तक आई, बिन देखे ही प्रीत जगाई। चेहरा तेरा देखा नहीं, फिर भी तू अपनी लगी। एक तरंग, एक एहसास, तू ही मेरी मीठी आवाज। रेडियो चाहे बंद हो जाए, दिल तुझे सुनता रहे। साल गुजरे, मौसम बदले, तेरा सुर ना बदले कभी। मेरी हर खामोशी में तेरी धुन बजती रहे, जहाँ भी दुनिया ले जाए। दिल तेरा रास्ता पाए, तेरी आवाज जब भी आए मेरा चेहरा मुस्कुराए। पुराने रेडियो स्टेशन की एक छोटी सी रिकॉर्डिंग रूम थी। माइक के सामने कोई आता, अपनी बात रिकॉर्ड करता, और फिर वो आवाज शहर के किसी अनजान घर तक पहुंच जाती। एक शाम रेडियो पर तेरी आवाज सुनाई दी। बस दो पल की बात थी, मगर दिल में उतर गई। तूने कहा था अगर कोई सुन रहा है तो मुस्कुरा देना। मैंने रेडियो के पास बैठकर धीरे से मुस्कुरा दिया। अगले दिन फिर वही आवाज आई, मैंने जाना तू रोज आती है। तेरी आवाज दिल तक आई, बिन देखे ही प्रीत जगाई। चेहरा तेरा देखा नहीं, फिर भी तू अपनी लगी। एक तरंग, एक एहसास, तू ही मेरी मीठी आवाज। रेडियो चाहे बंद हो जाए, दिल तुझे सुनता रहे।
अधूरा गीत सुनाया, बीच में आवाज रुक गई, जैसे कोई राज छुपाया। मैंने स्टेशन को खत लिखा, उस गीत का आखिरी हिस्सा कब सुनाओगी? अगली शाम जवाब आया, जब वो इंसान मिल जाए जिसके लिए गीत लिखा है। मैं रोज स्टेशन के बाहर तेरी राह देखने लगा, अंदर तेरी आवाज आती थी, बाहर मेरा दिल धड़कता था, मगर हम दोनों एक दूसरे को पहचानते नहीं थे। तेरी आवाज दिल तक आई, बिन देखे ही प्रीत जगाई। एक बारिश वाली शाम स्टेशन की बिजली गई, रिकॉर्डिंग रूम के बाहर तू मोमबत्ती लिए खड़ी थी। मैंने पूछा आप भी हैं? तूने पूछा कौन? मैंने कहा वही आवाज। तू कुछ पल चुप रही, फिर हंसकर बोली, और आप वही श्रोता। पहली बार चेहरे सामने थे,